एक समय की बात है। एक सुंदर हरा भरा गांव था। बच्चे पेड़ों के नीचे खेलते थे। हंसी से गांव गूंजता था। औरतें तालाब से पानी भरती। चारों ओर हरियाली छाई रहती और किसान बैलों के साथ खेत जोतते। खुशहाली हर ओर थी। बड़े बुजुर्ग पीपल के पेड़ तले चाय की चुस्कियां लेते। पर धीरे धीरे लालच बढ़ा और लोग पेड़ काटने लगे और कुल्हाड़ी पेड़ की जड़ पर वार करती रही। एक एक करके विशाल पेड़ धरती पर गिरने लगे। पर बच्चे उदासी से टूटते पेड़ों को देखते। गधों की गाड़ी पर लकड़ियां लादी जा रही थीं और लकड़ियों का ढेर गांव के किनारे इकट्ठा हो गया। और फिर और भी पेड़ कटते चले गए। अब सिर्फ ठूंठ और सूखी मिट्टी बची थी। एक छोटा बच्चा टूटी टहनी को सहला रहा था और बाजार में लकड़ी बिकती रही। पर गांव सूना होता गया। पर फिर आई भीषण गर्मी। सूरज आग बरसाने लगा और धरती फटने लगी। पौधे मुरझा गए, कुएं सूख गए, पानी का नामो निशान न रहा। किसान पसीने में भीगते खेतों में भटकते। बच्चे झाड़ियों के नीचे गर्मी से बचते और औरतें मीलों दूर पानी के लिए भटकती। जानवर प्यासी आंखों से पानी खोजते रहे। मंदिर के घंटे भी अब चुप हो गए थे। कुत्ता टूटी बैलगाड़ी के नीचे बैठा हांफता और खेतों में सिर्फ बंजर मिट्टी बची थी। गंदे पानी में मक्खियां भिन भिनाती रहीं। तपती धरती पर फटी एड़ियों से लोग चलते। झूले सूने पड़े रहे, धूल उड़ती रही। बच्चे सूखी पत्तियों से खेलते उदास हो गए थे और माएं बच्चों को पंखा झलती, खुद भी बेहाल। बुजुर्ग पथराई आंखों से सूखे खेत देखते। गांव के बड़े पीपल तले सिर झुकाए बैठे थे। बकरी जमीन छांटती रही पानी की आस में। औरतें खाली घड़े लेकर रोती। बच्चे धूल से खेलते। हरियाली खो चुकी थी। पोखर में मरी मछलियां तैर रही थीं। वैद्य बीमार बच्चों की जांच करते चिंता में डूबे। किसान सूखे पौधों को देख फफक पड़ा। स्कूल का आंगन वीरान हो चुका था। कुत्ते गर्मी से गड्ढे खोदने लगे। लोग अपने सिर पर गीले कपड़े रखते और बच्चे आखिरी घूंट पानी को आपस में बांटते। सब आसमान की ओर निहारते, बारिश की दुआ करते। धरती फट चुकी थी, पत्ते बिखरे थे। पर तब गांव के दादाजी ने सबको बुलाया। उनके चेहरे पर उम्मीद की चमक थी और थके हुए गांव वाले उनकी बातें ध्यान से सुनने लगे। दादाजी ने नन्हा सा पौधा हाथ में लिया। एक बच्चा आश्चर्य से पौधे को निहारने लगा और दादाजी ने कहा, पेड़ ही हमें बचा सकते हैं। एक बूढ़ी दादी सहमति में सिर हिलाती। गांव का मुखिया गहरी सोच में पड़ गया। दादाजी ने खाली खेत की ओर इशारा किया और सूखी जमीन पर उम्मीद की हरियाली उगने लगी। दादाजी ने मुस्कुराते हुए कहा, आओ मिलकर पेड़ लगाएं, अपने गांव को हरा भरा बनाएं। और पूरा गांव एक साथ तैयार हो गया। सबने टोकरी भर भर के पौधे इकट्ठा किए और बच्चे छोटे छोटे गड्ढे खोदने लगे। मर्द और औरतें मिलकर खेत में पौधे लगाने लगे। एक लड़का बड़े जतन से पौधा लगा रहा था। लड़की पौधे में पानी डालती मुस्कुरा रही थी। सूरज ढलने लगा, मेहनत रंग लाने लगी। मिट्टी से स्नेह हाथों में नया जोश था। औरतें पौधों को सीधा कर रही थीं। किसान बच्चों को सही तरीके से सिखाते। बच्चे पौधा लगाकर ताली बजाते। और भी पौधे गांव में लाए जा रहे थे। छोटे छोटे अंकुर जमीन से झांकने लगे। पूरा परिवार मिलकर पौधे लगा रहा था। बुजुर्ग बच्चों को आशीर्वाद दे रहे थे। खाली जमीन अब हरियाली से भरने लगी थी। सुबह की ओस पौधों को नहला गई। बच्चे पौधों को नन्हे नन्हे मग से पानी देने लगे। नन्ही पत्तियां हवा में झूमने लगी। मधुमक्खियां फूलों के इर्द गिर्द गुनगुनाने लगी। चिड़िया नई शाखाओं पर बसेरा बनाने लगी। पौधों पर नई हरी पत्तियां फूटने लगी। किसान हरियाली देखकर मुस्कुराने लगे। बच्चे छोटे छोटे पौधों के बीच दौड़ते। दूर आसमान में हल्के बादल दिखने लगे। रास्तों पर फिर से ठंडी छाया बिछने लगी। महिलाएं नए पेड़ों पर रक्षा सूत्र बांधने लगी। गिलहरी नई शाखाओं पर कूदने लगी। बच्चे पेड़ की ऊंचाई नापकर खुश होते। कुआं पानी से आधा भर चुका था। छोटे फलों ने पेड़ों को सजाना शुरू कर दिया। तितलियां रंग बिरंगी उड़ने लगीं। ठंडी हवा गांव में सुकून फैलाने लगी। किसान हल्के से गीत गुनगुनाते खेतों में लगे। गांव के चौराहे फिर से छाया से भर गए। मोर बूंदों की बौछार में नाचने लगे। गांव की सीमाओं पर भी हरियाली लहराने लगी। मंदिर के आंगन में पेड़ झूमने लगे। छोटी बच्ची पानी डालते हुए मुस्कुरा उठी। पेड़ों की कतारें रास्तों पर बन गईं।
बच्चे नए पेड़ों पर चढ़ने लगे। पानी से भरे मग से पौधों को सींचा गया। पेड़ की छांव में पूरा परिवार पिकनिक मनाने लगा। औरतें पेड़ों के नीचे बांस की टोकरी बुनने लगी। रात में तारों के नीचे गांव चमक उठा। बच्चे पतंगे उड़ाते हुए दौड़ने लगे। बछड़े पेड़ों के नीचे आराम फरमाने लगे। किसान खुशी से लोकगीत गाने लगे। छोटे नाले पर लकड़ी का पुल बनाया गया। सूरज सुनहरे खेतों पर मुस्कुराने लगा। बादलों ने पूरे आसमान को ढक लिया। पहली बूंदें सूखी धरती पर गिरने लगी। बच्चे खुशी से बारिश में नाचने लगे। छप्परों पर बारिश की आवाज गूंजने लगी। आकाश में गरजती बिजली चमक उठी। महिलाएं बारिश में झूमने लगी। किसान फसल देखकर झूम उठे। भैंसें पानी में लौटने लगे। गलियों में पानी बहने लगा और बच्चे कागज की नावें तैराने लगे और पेड़ हवा में झूमने लगे। गांव का तालाब भरने लगा और बच्चे नालियों में कूदने लगे। चिड़िया बारिश में नाचने लगी और इंद्रधनुष आसमान में खिल उठा। बच्चे बारिश में हौंसते, खिलखिलाते। किसान गीली मिट्टी में हल चलाने लगे। गायें ताजा घास चरने लगी। नहरों में पानी बहने लगा और गांव में उत्सव की तैयारी शुरू हो गई। बरगद के झूले पर बच्चे झूलने लगे। खेतों में बच्चे कीचड़ में मस्ती करने लगे। ढोल और मंजीरे गूंजने लगे। गांव के हर कोने में फूल महकने लगे। बारिश में भी घरों में दीप जलने लगे। किसान वर्षा देवता को धन्यवाद देने लगे और बच्चे मिट्टी में खेलते रहे। भीगे हुए कपड़े बाढ़ पर सूखने लगे। महिलाएं खेतों में बीज बोने लगी और गीली मिट्टी से नई कोंपलें निकल आईं। हर खेत में जीवन फिर से उगाया। बच्चे रंग बिरंगे झंडे लेकर दौड़ने लगे। लोग नए घर बना रहे थे। सजे हुए बैलगाड़ियों की कतारें निकली। महिलाएं फूलों की टोकरी लेकर निकली। बच्चे रास्तों की सफाई करने लगे। बड़े बुजुर्ग नई छाम में बैठ मुस्कुराने लगे। दादाजी सबको आशीर्वाद दे रहे थे। कुआं अब पानी से लबालब भर गया था। बच्चे भैंसों पर सवारी करते हुए हंस रहे थे। बच्चे पेड़ों पर झूले बांध रहे थे। गांव सुनहरे सूर्यास्त में नहा रहा था। हरे मैदान में मोर पुकार रहे थे। बरगद का पेड़ विशाल बन चुका था। पूरा गांव हरियाली से लहलहा उठा। किसान फसलें हाथ में लेकर मुस्कुराने लगे। बच्चे पेड़ के नीचे पढ़ाई करने लगे। गांव में मेले की रौनक लौट आई। किसान बच्चों को पौधे भेंट करने लगे। आसमान में रंग बिरंगे इंद्रधनुष चमक उठे। बुजुर्ग बच्चों को पेड़ों का महत्व सिखाने लगे। पूरा गांव मिलकर अलाव के चारों ओर जश्न मनाने लगा। गांव में पौधा लगाओ, जीवन बचाओ के पोस्टर लगे। सबके हाथों में बीज और उम्मीद थी। चिड़िया नए बने घोंसलों में चहकने लगी। दादाजी बरगद के नीचे आशीर्वाद दे रहे थे। पूरा परिवार हरे भरे पेड़ों के साथ तस्वीर खिंचवा रहा था। बच्चे पेड़ों पर रक्षा सूत्र बांध रहे थे। पुरानी गाड़ी पर बेलों ने कब्जा कर लिया था। आम के पेड़ों पर मीठे फल लटक रहे थे। नदी शांति से बहती जा रही थी। पूरा गांव मिलकर उत्सव मना रहा था। बोर्ड पर लिखा था, पेड़ लगाओ, जीवन बचाओ। बच्चे और बड़े मिलकर पौधे लगा रहे थे। पेड़ लगाना केवल एक काम नहीं, आने वाली पीढ़ियों के लिए वरदान है। हर पौधा एक नई सांस, एक नई आशा देता है। चलो पेड़ लगाएं, धरती को बचाएं। हर पौधा एक नई सांस, एक नई आशा देता है। चलो पेड़ लगाएं, धरती को बचाएं। हर पौधा एक नई सांस, एक नई आशा देता है। चलो पेड़ लगाएं, धरती को बचाएं। हर पौधा एक नई सांस, एक नई आशा देता है। चलो पेड़ लगाएं, धरती को बचाएं। कहानी पसंद आई हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं अगली कहानी में।